तो फ्रेंड आपका एक फ्री डिस्क का कार्ड है। इसमें एक दिक्कत बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है कि आपके आउटपुट में कोई भी ऑडियो नहीं आ रहा है। आपका टीवी का स्पीकर ठीक है, आपका होम थिएटर ठीक है, आपका जो लीड है वो भी ठीक है, फिर भी आपका ऑडियो नहीं आ रहा है। तो इस कंडीशन में आपको कौन सा आईसी को चेक करना चाहिए, कौन सा कंपोनेंट चेंज करना चाहिए, कहाँ पे वोल्टेज चेक करना चाहिए, ये इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड सबसे पहले देखिए आपका इस सब में से ऑडियो आईसी होता कौन सा है। तो फ्रेंड आपको यहाँ जो ये आरसी कनेक्टर है इसके ठीक बगल में एक 4558 आईसी मिलेगा। इसके ऊपर इसका नंबर लिखा रहेगा। ये आपका ऑडियो आईसी होता है। ये क्या करता है, आपका जो मेन या प्रोसेसर आईसी है एक ऑडियो सिग्नल देता है, ये उसको एम्पलीफाई करके आपके आउटपुट में देता है। अब फ्रेंड सबसे पहले आपको क्या चेक करना है, और सिर्फ 90-80% केस में कि आपका आईसी ही ख़राब होता है। आप डायरेक्ट आईसी को चेंज कर ले तो आपका ठीक हो जाता है। लेकिन फ्रेंड आपको आईसी चेंज करने से पहले एक वोल्टेज चेक जरूर करना है। कौन सा वोल्ट, तो 12 वोल्ट। फ्रेंड इस आईसी की 8वीं नंबर पिन पे 12 वोल्ट आता है। कभी कभी यहाँ 12 वोल्ट आता ही नहीं, तो आपका आईसी एम्पलीफाई करेगा कैसे। तो आपको उस कंडीशन में एक रेजिस्टेंस को चेक करना, उसके बीच में रेजिस्टेंस लगा होता है। तो सबसे पहले आपको ही चेक करना है कि इसका जो 3 नंबर पिन है 12 वोल्ट का, यहाँ से आपका यहाँ तक क्वांटिटी आ रहा है या नहीं। तो सबसे पहले हम यही चेक करते हैं। तो मैंने मल्टीमीटर को क्वांटिटी मोड पे ला दिया। अब मैं तीसरे पिन से आपकी आईसी की 8वीं नंबर पिन पे चेक करूँगा। देखिए आपका ये लास्ट पिन जो ये नीचे वाला है, इस पर से आपको तीसरे पिन से चेक करना है जो 12 वोल्ट का होता है। तो फ्रेंड देख सकते हैं यहाँ 33 हमारा है, क्योंकि यहाँ बीच में एक रजिस्टेंस लगा होता है। रजिस्टेंस का वैल्यू है और रजिस्टेंस तो कभी जलता नहीं है। तो आपका भी यहाँ क्वांटिटी आ चाहिए। अगर आपका क्वांटिटी आ रहा है फिर भी आपका आईसी वर्क नहीं करना है, तो आपको डायरेक्ट इस आईसी को चेंज करके देखना है। फ्रेंड ये आईसी आपको मार्केट में तो मिल ही जाता है। अगर आपको नहीं मिला मार्केट में तो आप पुराने स्क्रैप बोर्ड से भी निकाल के डाल सकते हैं। जिसमें कोई और दिक्कत है, कोई और आईसी खराब, उसमें से निकाल के इसमें डाल सकते हैं। अब फ्रेंड बहुत से लोगों के साथ ऐसा भी होता है, और से 90% केस में ठीक हो जाएगा, लेकिन 10% केस में आईसी चेंज करने के बाद भी आपका ऑडियो नहीं आता है। तो आपको क्या करना है, तो फिर मैंने आपको पहले ही बताया था जो आपके मेन बड़ा बड़ा आईसी है, ये आपकी इस आईसी को एक ऑडियो सिग्नल देता है और ये ऑडियो सिग्नल को एम्पलीफाई करके आउटपुट में देता है। तो इसको चेंज करने के बाद भी अगर आपका ये ठीक नहीं होता है तो आपका ये आईसी ख़राब है, तो फिर आपको कार्ड ही चेंज करना पड़ेगा। या फिर आप यहाँ छोटे मोटे जो कंपोनेंट है, कैपिटल है और जो मेन जो कैपिटल है, इन दोनों का मियप चेक कर लीजिएगा। हो सके तो इसको चेंज करके देख लीजिएगा, कभी कभी वीक हो जाता है जिसके वजह से भी ऐसा दिक्कत होता है। तो बस ये सब करके देख लीजिए। इसके बाद अगर आपका ठीक नहीं होता है तो आपका मेन आईसी ख़राब है, तो मेन आईसी तो आपको मिलेगा नहीं, तो आपको इस कार्ड को ही चेंज करना पड़ेगा। तो फ्रेंड इस तरह से आप ऑडियो से आने वाला प्रॉब्लम को रिपेयर कर सकते हैं। तो ये जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।